आपने भी कभी YouTube में सर्च किया होगा सीलिंग फैन फिटिंग करने का सही तरीका। ये वीडियो आप लोगों ने जरूर ही देखी होगी, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सीलिंग फैन को ओपन करने का सही तरीका बताने वाला हूँ। अब आप लोग बोलोगे क्या सीलिंग फैन ओपन करने का भी कोई सही तरीका होता है क्या? जी हाँ दोस्तों, होता है। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं है तो मैं आप लोगों को आगे प्रूफ के साथ बताऊंगा। बिना प्रूफ में अपने वीडियोस में कोई चीज नहीं बताता। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों की एक ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूं जो कि अक्सर आप लोगों के सामने देखने को मिलती है, यानी सीलिंग फैन नॉइस प्रॉब्लम। अगर आपका भी सीलिंग फैन नॉइस कर रहा है तो उसका स्विच अभी बंद करके इस वीडियो को एंड तक बहुत ही बारीकी से देख लेना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं सीलिंग फैन नॉइस करने यानी सीलिंग फैन जो नॉइस करता है उसका बहुत ही बड़ा कारण बताने वाला हूं। अगर आपका इलेक्ट्रीशियन आपका सीलिंग फैन खोल कर ले जाता है और रिपेयर करके आपके यहाँ लगा देता है, लेकिन आपको वो कारण कभी जिंदगी में नहीं बताएगा, लेकिन अगर आप लोग ये वीडियो देख लेते हो तो मैं आप लोगों को उसका कारण, बड़ा कारण बताने वाला हूं जो कि आपको कोई नहीं बताएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं भाई आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना बिना स्किप किए, क्योंकि अगर आप लोग छोटी छोटी चीज़ों को स्किप कर दोगे बहुत ही बड़ी गलती कर बैठोगे, क्योंकि इसमें मेरा कोई नुकसान नहीं, आपका ही नुकसान है। आधी अधूरी जानकारी किसी काम की नहीं होती। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारे पास एक सीलिंग फैन आया हुआ है। अब इस सीलिंग फैन में प्रॉब्लम क्या है? सीलिंग फैन नॉइस प्रॉब्लम, यानी सीलिंग फैन में नॉइस आने लगी है। अब ये क्यों आई है इसका सबसे बड़ा कारण मैं अभी बताऊंगा। वीडियो पे बने रहना और वीडियो पसंद आए आखिरी में ही वीडियो को लाइक का बटन जरूर दबा देना। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने सीलिंग फैन को ओपन किया तो आप लोगों को क्या दिख रहा होगा? इसकी बेरिंग सबसे पहले आप लोग देखेंगे, क्या इसके बेरिंग वगैरह जाम है? जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को सबसे पहले इसकी बेरिंग ही चेक करनी है। दोस्तों इसकी जो ऊपर वाली बेरिंग है ये तो एकदम परफेक्ट नहीं है, यानी एकदम जाम हो चुकी है, और जो नीचे वाली बेरिंग है ये हल्की फ्री है, लेकिन है ये भी गड़बड़। अब ये क्यों गड़बड़ है इसका भी मैं रीज़न बताने वाला हूँ। और जो सीलिंग फैन नॉइस आती है इसका सबसे बड़ा कारण अगर आप लोगों को जानना है तो भाई ये वीडियो बिल्कुल छोड़कर मत जाना। अगर आप लोगों को कुछ सीखना है तो ये वीडियो स्किप मत करना। तो सबसे पहले आप लोगों को एक इस तरीके हैमर की जरूरत पड़ेगी जिससे आप अपने स्टेटर को अलग निकाल पाओगे। अब मैं आप लोगों से शुरुआत में ही बता दिया था सीलिंग फैन ओपन करने का सही तरीका भी होता है। अगर आप लोग इसमें ज़्यादा ठोका पीटी करोगे, देख सकते हैं हमारी ये नीचे वाली भी बेरिंग जाम है और ऊपर वाली भी बेरिंग जाम है, यानी दोनों ही बेरिंग हमारी ख़राब हो चुकी हैं इस कंडीशन पे। अब आप लोग बोलोगे इसमें इतना ही था, सीलिंग फैन में बेरिंग चेंज करना ये सिखा देते, नॉइस प्रॉब्लम ही इतना सब कुछ मुझे घुमा फिरा के क्यों बता रहा हूँ? दोस्तों मैं आप लोगों को घुमा फिरा के बिल्कुल नहीं बता रहा हूँ, मैं आप लोगों को बारीकी से बारीकी चीज़ बताऊँगा जो कि आपको कोई पर्सन या कोई इलेक्ट्रीशियन या कोई यूट्यूबर आपको कभी ज़िंदगी में नहीं बताएगा। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसकी सबसे पहले आप लोगों को बेरिंग चेक करना है। अब बेरिंग को निकालने के लिए आप लोगों को पुलर का इस्तेमाल लेना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसका जो पेपर्स हैं इतने ज़्यादा हीट हो चुका है। बेरिंग जब भी जाम होती है इसके कारण मोटर पे यानी स्टेटर पे लोड पड़ता है, जिसकी वजह से इसके पेपर से झड़ने लगते हैं। अगर आप लोग, मैंने आपसे शुरुआत में ही बोला था कि अगर आप ओपन करने का सही तरीका नहीं जानते हो तो अपने सीलिंग फैन पे आप अपना ही नुकसान कर बैठोगे। मैं इसलिए बोल रहा था अगर आप इसमें ज़्यादा जोर जबरदस्ती हैमर वगैरह का प्रयोग करते, ज़्यादा मतलब बिना कोई सही तरीके से इसको ओपन करते तो आपका ये सीलिंग फैन फिर से रिवाइंडिंग कराना पड़ सकता था। इसीलिए मैं कहता हूँ आप लोग सही तरीकों को अपनाओ, सही तरीका आप लोग सीखो। अगर आप लोगों को ये तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और चैनल पे जितने भी लोग नए जुड़े हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब हम 6201 नंबर की बेरिंग निकाल लेते हैं। अब 6201 बेरिंग के लिए हमारा अलग पुलर आता है। इसी बेरिंग से हमारे दो, मतलब एक ही पुलर से हमारे दो बेरिंग निकल जाती है, 6201 और 6202 नंबर की। अगर शाफ्ट में बेरिंग फंस गई है तो उसके लिए अलग से पुलर लेना पड़ेगा। अगर आप लोगों को ये पुलर को बाई करना है तो आप लोग मेरे टैग प्रोडक्ट में आप लोग क्लिक करते हैं, वहां से बाई ऑनलाइन भी कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अब आप लोगों को नई बेरिंग लेनी है। अब मैंने आपसे बताया था आप अपने सीलिंग फैन को 2x इंक्रीज उसकी लाइफ आप लोग कर सकते हो। अब उसकी लाइफ इंक्रीज आप लोगों को कैसे करना है ये बहुत ही बारीकी से समझना है। इसकी जो बेरिंग है इस पर मैंने एक सीक्रेट मेथड का यूज़ किया है।
अगर आप लोगों को भी वो सीक्रेट मेथड का चाहिए यूज़ करना, मतलब आप लोगों को वो सीखना है कि किस चीज़ से मेरे सेलिंग फैन की लाइफ इंक्रीज हो सकती है 2x तक, यानी 2 गुना तक। अगर आप लोगों को भी सीखना है यानी बेरिंग में हमने कौन सा ऐसा ट्रिक का इस्तेमाल किया है जिससे सेलिंग फैन की लाइफ 2x तक बढ़ जाती है, अगर आप लोगों को जानना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग बता देना। अगर उसमें 50 उस टॉपिक में कमेंट आ गए तो उसके मैं नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक में बना दूंगा। दोस्तों अब बात आती है कि इसकी इसका सबसे बड़ा कारण मैं आप लोगों को सबसे पहले बता देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप लोग बहुत ही ध्यान से ये वीडियो यहाँ से बिल्कुल स्किप मत करना, बहुत ही ध्यान से सुनना, क्योंकि ये बात आपको कोई इलेक्ट्रिशियन नहीं बताएगा। सबसे पहले नंबर पे, अगर आपकी बेरिंग काफ़ी हद तक जैसे कि आपने जब से सेलिंग फैन नया लिया हुआ है तब से एक भी बार बेरिंग चेंज नहीं हुई है, तो उसके वजह से ये तो एक नॉर्मली बात हो गई। इसके लिए मैंने इसको बताना सही नहीं समझा, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इसको बता देता हूँ। दूसरा जो सबसे बड़ा कारण है, आप लोग जब रेगुलेटर को फर्स्ट या सेकंड पॉइंट पे चलाते हो तो इससे क्या होता है, आपकी स्पीड प्रॉपर नहीं घूम पाती, जिसकी वजह से आपकी बेरिंग हल्की ऑलरेडी पहले से जाम रहती है। इसकी वजह से आपकी मोटर हीट होने लगती है और आपका इससे नुकसान भी हो सकता है। दोस्तों हमने फाइनली पंखे को अच्छी तरीके से फिट कर लिया हो। रेड वायर हमारा कॉमन वायर है और जो हमारा ब्लू वायर है ये रनिंग का वायर है। इस पर आप लोगों को कनेक्शन करके मैं फटाक से आप लोगों को चेक करा के दिखा देता हूँ। दोस्तों आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भाई यार जरूर से जरूर बता देना। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं आप लोगों को इसको फाइनली टेस्ट करके दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं हमारी एकदम प्रॉपर बिना कोई नॉइस के अच्छी एकदम बेस्ट स्पीड इसमें मिल रही है, यानी स्पीड के साथ साथ इसकी लाइफ भी इंक्रीज हो चुकी है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना और ये वीडियो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों यारों के पास जरूर से जरूर शेयर कर देना। राधे राधे।